कभी कभी बेकार की सोच हमें उन तकलीफों में डाल देती है जो शायद कभी थी ही नहीं। हर बात में मतलब ढूंढना, हर चीज पर बार बार सोचते रहना, यही असली परेशानी है। अगर दिमाग उलझा रहेगा तो दिल को सुकून कैसे मिलेगा? कुछ बातें वहीं छोड़ देना बेहतर होता है, क्योंकि हर सवाल का जवाब जरूरी नहीं होता। सुकून उन्हें ही मिलता है जो फिजूल की सोच को पीछे छोड़कर जिंदगी को खुलकर जीता है।